नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज कुमार पटेल और आप सभी का हमारे YouTube चैनल ओनली फॉर सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम मोटिवेशन की वो बात जानेंगे जो हमारे डेली लाइफ से जुड़ी है। डेली लाइफ का मतलब हम डेली अपने जो हमारा दिनचर्या शुरू होता है उसमें हम कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को नोटिस करते हैं, लेकिन आज मैं उस चीज़ को अपने मोटिवेशन से जोड़ के आपको बताता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि चूहे और बिल्ली की दौड़ में हमेशा जो ज़्यादातर ऐसा केसेस होता है, मोस्ट ऑफ द केसेस चूहा हमेशा जीत जाता है कंपेयर टू बिल्ली। बिल्ली उसको पीछा करने के लिए, उसको पकड़ने के लिए दौड़ाती है, लेकिन ज़्यादातर केसेस में चूहा भाग जाता है, बिल्ली नहीं पकड़ पाती है। इसका रीजन क्या है? कभी इसका कारण सोचा आपने? अगर मैं इसके कारण पर जाता हूँ तो एक चीज़ जो बात निकल के आती है, जो हमारे लिए बहुत मोटिवेशन का काम करती है, कि जो बिल्ली और चूहे की जब दौड़ होती है तो बिल्ली चूहे के पीछे क्यों दौड़ती है? क्योंकि बिल्ली चूहे को मार के खा जाएगी। बिल्ली की भूख है, बिल्ली की एक जरूरत है कि वो चूहे को पकड़े और उसको मार के खा जाए। लेकिन जब चूहा भाग रहा होता है तो वो अपनी जरूरत के लिए नहीं, वो अपनी जिंदगी के लिए भाग रहा है। उसे पता है कि अगर वो कहीं पकड़ा गया या कहीं स्लो हो गया और बिल्ली ने उसको पकड़ लिया तो उसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी। तो दोनों के रेस का जो ऑब्जेक्टिव है वो दोनों का अलग अलग है। चूहे का रेस का ऑब्जेक्टिव है अपनी जिंदगी के लिए वो दौड़ रहा है, जबकि बिल्ली का जो ऑब्जेक्टिव है वो अपनी जरूरत, अपनी भूख के लिए दौड़ रही है। बिल्ली को अगर अपनी जरूरत नहीं मिल पाती है, एक टाइम वो नहीं खा पाएगी तो वो मर नहीं जाएगी। लेकिन चूहे को ये बहुत अच्छे से पता है कि अगर वो नहीं इस रेस को जीत पाया, वो नहीं भाग पाया और बिल्ली उसको पकड़ ले गई तो उसका काम वहीं पर तमाम हो जाएगा, जिंदगी खत्म। तो इस चीज से जो हमारे पास जो मोटिवेशन की बात निकल के आती है कि जब भी हम सभी, जब हम तैयारी में हैं या कुछ भी कर रहे हैं, अगर हम अपने लाइफ के लिए काम कर रहे हैं, अपने जिंदगी के लिए, जिंदगी का मतलब हो सकता है आपका कैरियर हो सकता है, अपने माँ बाप की सेवा हो सकती है, एक लग्जीरियस लाइफ जीना हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे आप अपनी जिंदगी को अपने ऑब्जेक्टिव से जोड़ सकते हैं कि जब आप अपने जिंदगी के लिए दौड़ेंगे तो आप उन लोगों से बहुत आगे होंगे जो अपनी जरूरत के लिए दौड़ रहे हैं। आप कुछ भी करिए, किसी भी चीज की तैयारी करिए, अगर आप उस चीज को आपने अपनी जिंदगी से रिलेट कर लिया और उस चीज के पीछे आप अपना पूरा सामर्थ्य, अपनी पूरी ऊर्जा लगा रहे हैं, तो आप बेशक आप उस चीज में आप औरों से बहुत आगे होंगे और हमेशा विजयी होंगे। ये जो छोटी सी बात, इस हमारे डेली लाइफ से जुड़ी हुई बात जो निकल के आती है, मैंने इस मोटिवेशन के माध्यम से आप सभी को बताने की कोशिश की। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे इस वीडियो से इस मोटिवेशन का जो उद्देश्य समझ आया होगा। आपने पूरा वीडियो देखा, इस चीज़ के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी जो मुझे देखते हैं, जितना हो सके आप अपने दोस्तों को, अपने रिलेटिव्स को, अपने कॉन्टैक्ट में इस वीडियो को शेयर करें। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और कुछ भी क्वेरी है तो आप कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हैं। आप सभी वीडियो में बने रहे, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, थैंक यू।